गाइस आज हम बात करेंगे इस फाइटर कीबोर्ड की जो सबसे यूनिक है इस टाइम का। मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलते हैं ऐप में इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं है। जब हम ऐप ओपन करेंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेरेंस आएगा हमारे सामने। चलेंगे हम इनेबल कर लेते हैं। हमारा पहले से इनेबल है, ओके। अब हमको क्या करना होगा, एक पे क्लिक करना होगा तो रिमूव का ऑप्शन आएगा। ये देखिए गाइस, जैसे ही रिमूव पे क्लिक करेंगे तो रिमूव ग्रुप पूरा रिमूव, सारे ग्रुप को रिमूव करना है क्योंकि हमको अपना कस्टम बनाना ना, कस्टम कीबोर्ड। अब जैसे ही हम करेंगे हमारे पास कीबोर्ड लेआउट के बगल में सर्च का ऑप्शन आएगा। तो हम वो फॉन्ट सर्च करेंगे जो हमें कीबोर्ड में लगाना है। तो हम पूरा अपना लेयर ऐड करेंगे। तो हम पूरा पहले हमारे कीबोर्ड में कौन सा लेयर होता है, क्वालिटी का लेयर होता है। तो पूरा हम क्यू से स्टार्ट करेंगे। ये देखिएगा, हम पहले क्यू सर्च, जैसे ही सर्च करेंगे क्यू हमारे सामने ये आएगा। तो हम एक क्यू सर्च करेंगे। आपको शॉर्ट करना है, शॉर्ट करो, कैपिटल करना है। ये जैसे ही हम क्लिक करेंगे ऐड टू कीबोर्ड का ऑप्शन आएगा तो हम ऐड कर देंगे। ये देखिए गाइस, हमारा क्यू ऐड हो गया। ऐसे ही हम क्या करेंगे, सारे के सारे जितने भी फॉन्ट है हमारे सब ऐड कर लेंगे बारी बारी। जैसे ही हम ऐड करेंगे गाइस, देखिए हमारे सामने ऐसा कुछ आ जाएगा। लाइन से हम ऐसे पूरा ऐड कर लेंगे। ये देखिए, जितना हमारा स्टार्टिंग से रहेगा, मैं आपको फ़ॉन्ट जो रहेगा ना सारा मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप ऐड कर लेना वहाँ से कॉपी करके। चलिए आइए मैं दिखाता हूँ आपको टाइप कैसी है इसकी, कितना यूनिक टाइप होता है। हम जाएंगे मैसेंजर लाइट में, किसी का भी रिप्लाई दे देते हैं। इसने पूछा है कौन सा कीबोर्ड है ब्रो। कीबोर्ड सेलेक्ट कर लेते हैं पहले अपना। ये देखिएगा इस कितना यूनिक कीबोर्ड लग रहा है, सबसे ऑसम कीबोर्ड। देख लो गाइस कितना अच्छा टाइप हो रहा है, मैथ टाइप। बंदा तुमको सीपी बोल जाएगा, लिख के ले लो। इमोजी भी ऐड कर सकते हो फ्रेंड्स आप लोग इसमें। वो फॉन्ट डिज़ाइनर फॉन्ट आते हैं ना, वो भी ऐड कर सकते हो। मैं वो भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, ऐप की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। आप जाके ऐसे जैसे मैंने बताया है सारे ऐड कर लेना। जैसे ही ऐड कर लोगे आप भी मेरी तरह टाइप कर पाओगे और मेरी तरह कीबोर्ड आप लोग बना लोगे। फिर भी नहीं समझ में आया तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर देना, मैं इंस्टाग्राम आईडी लिंक दे दूँगा। वहाँ पे आना, मैं आपको बता दूँगा सारा कुछ।